भाई साहब मेरे जितने भी फॉलोवर है ना भाई, मेरा केवल तुमसे इतना सा कहना है भैया तुम्हारे क्या लाइक का बटन खराब हो गया, या तुम्हारी डिस्प्ले खराब होगी, या तुम्हारा खोया हुआ प्यार तुम्हें वापस मिल गया, या तुम्हारा गली की तुम्हारा रूपा सेट हो गई है उधर की तुमने मुझे फॉलो कर रखा, तो भैया मेरी वीडियो को लाइक क्यों ना कर रहे हो है? मैं क्या कोई सरकारी नौकरी की वैकेंसी निकालूंगा तुम सब फॉर्म भरोगे इसमें है? तुम्हारा भाई तुम्हारे लिए दिनों रात मेहनत करता ताकि तुम्हारी कोयले जैसी काली जिंदगी में थोड़ी ऐसी आ सके, तुम्हारे पीले दांत से थोड़ा बहुत हंस सके, वरना भैया तुम क्यों मुझे फॉलो करोगे? सुधरे की लड़की भले इतना सा यूं कर दो भैया सही 1 मिलियन, एक सीधा 1 मिलियन। और यहाँ भैया मैं धूप में काला रसगुल्ला होने में आया हूँ, पर तरस ही ना आ रहा भाई ना। सुधरे की तुम क्या चाहते हो भैया? मैं भी यहाँ 2 बिटकॉइन लगवा लूँ है, फिर तुम 1 मिलियन बढ़ा लोगे हैं? तो तुम्हें तो केवल भैया